नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर ब्रजेश सोनी, होम्योपैथिक कंसल्टेंट। दोस्तों, सबसे बढ़िया ड्राई कफिंग यानी सूखी खांसी की सबसे बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है, खासकर बच्चों के लिए जिनको रात में बहुत ही सूखी खांसी आती है। उसकी सबसे बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन, पहली मेडिसिन है कालीकाप 200, दूसरी मेडिसिन है लैकेसिस 200। इन दोनों में से कोई भी एक मेडिसिन आप एक कटोरी पानी में 2-4 बूंद डाल के मिक्स करके 1 चम्मच पी लीजिए दोस्तों। 10 से 15 मिनट में आपकी सूखी खांसी चली जाएगी। खासकर बच्चों में बहुत ही सारे केस में आजमाई हुई मेडिसिन है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देती है दोस्तों। लैकेसिस एंड कालीकाप दोनों सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है दोस्तों। थैंक यू।